क्या आपको पता है कि हवाई जहाज में भी हॉर्न होता है? हाँ, बिल्कुल वैसे ही जैसे कार या ट्रेन में होता है, लेकिन इसका इस्तेमाल उड़ान के दौरान नहीं किया जाता। असल में ये हॉर्न सिर्फ ग्राउंड पर इस्तेमाल होता है, जब प्लेन पार्क होता है या मेंटेनेंस के समय इंजीनियर्स को सिग्नल देना होता है। जैसे अगर कॉकपिट में बैठा पायलट ग्राउंड स्टाफ को बुलाना चाहता है या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम बतानी हो, तो वो बस एक बटन दबाता है और हॉर्न बज उठता है। ये हॉर्न कार जैसा नहीं होता, बल्कि एक बीप या बजर टाइप की आवाज निकालता है। तो ये आवाज आती है प्लेन के नोज गियर यानी सामने वाले हिस्से से। तो अगली बार जब प्लेन को जमीन पर खड़ा देखें, याद रखिए उसमें भी हॉर्न है, पर वो आसमान में नहीं जमीन पर बोलता है। अगर आपको ऐसे ही एविएशन फैक्ट्स पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।